हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आई वेलकम यू टू अ न्यू वीडियो। और आज हम लोग बात करेंगे CBZ एक्सट्रीम के इंजन के बारे में। बेसिकली ये इंजन बहुत सारी मोटरसाइकिल्स में कॉमन है, होंडा और हीरो होंडा की, जो अब हीरो हो चुका है। सो ये इंजन हंक में भी आता है, आपके CB शाइन में भी आता है 125 सीसी में, और यूनिकॉर्न में भी आता है। यूनिकॉर्न, हंक और CBZ एक्सट्रीम में ये 150 सीसी का है और CB शाइन में ये 125 सीसी का है। सो बेसिकली मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये इंजन से साउंड आने लग जाती है जब ये इंजन पुराना हो जाता है। और आप जैसे देख सकते हो, मेरी गाड़ी 44,614 किलोमीटर्स चली हुई है, एंड बिलीव मी, मैंने ये गाड़ी हमेशा टाइमली सर्विस की है। हमेशा इसमें मैंने सेमी सिंथेटिक ऑयल डाला है। सो अभी रिसेंटली इसमें क्या होने लग गया था कि इसमें से किटकिट की आवाज़ आती थी। तो जब मैं किसी भी मैकेनिक को दिखाता था तो मैकेनिक जब भी ये कवर खोलता था तो वो कहता था कि इसकी, उसको पहले लगता था कि टाइमिंग चेन ख़राब है इसकी, तो वो कहता है मैं टाइमिंग चेन रिप्लेस कर दूंगा। तो वो टाइमिंग चेन को इंस्पेक्ट करने के लिए ये कवर खोलता था। जब वो ये कवर खोलता था देखता था टाइमिंग चेन टाइट है, बट येट आवाज़ आती थी। उसके बाद जो इनएक्सपीरियंस्ड मैकेनिक्स होते हैं वो कहेंगे आपको कि नहीं, आपका बोर पिस्टन चला गया है। बट आई वॉन्ट टू टेल यू कि आपका बोर पिस्टन कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो इतनी जल्दी चला जाए। अगर आपने गाड़ी को टाइमली सर्विस किया है और अगर आपकी गाड़ी ऑयल नहीं उठाती है, मीन्स ऑयल जब भी आप सर्विस करते हो तो ऑयल आपका उतना ही निकलता है जितना आपने डाला हुआ हो। सो मैंने गाड़ी हमारी हमेशा सही सर्विस की है, हमेशा सही टाइम पे सर्विस की है, और ये गाड़ी बिल्कुल भी धुआं नहीं देती है। इवन वो आवाज़ आ रही थी उसके बाद में भी। सो आई वॉज वेरी सर्टेन, मैंने कम से कम 10 से 15 मैकेनिक्स को दिखाया इसको रेक्टिफाई कराने से पहले। सो अब मैं आपको बताता हूँ इसमें इशू आता क्या है। देखिए, जब भी अगर आपके सिलेंडर हेड से, अगर आपके इधर के एरिया से अगर कोई भी किटकिट की आवाज़ आ रही है तो आपको सबसे पहले क्या चेक करना है? आपको चेक करना है कि आपका टाइमिंग चेन टेंशनर सही है, सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर ये पार्ट ख़राब होगा तब भी आपकी गाड़ी आवाज़ करेगी। देन मान लीजिए आपकी गाड़ी में मेरी गाड़ी की तरह टाइमिंग चेन सही है, टाइमिंग चेन टेंशनर भी सही है, बट ये क्या कहते हैं, आवाज़ आ रही है। तो ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए जो परेशान है कि CBZ एक्सट्रीम और हंक में या CB शाइन में जब आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है तो वो बंद नहीं होती है। सो मैं उनको इसी चीज़ का सोल्यूशन दूंगा कि आप अपनी गाड़ी के इंजन को बिल्कुल एकदम नए स्मूथ जैसा, पहले जैसा स्मूथ कैसे कर सकते हो। सो होता क्या है, जब मैंने बहुत सारे मैकेनिक्स को दिखाया कोई भी सही चीज़ बता नहीं पा रहा था, एंड मेरे को उनमें से किसी के भी ओपिनियन सही नहीं लगे। तो फिर उसके बाद मैंने क्या किया, मैं इसको लेके गया हीरो के सर्विस सेंटर पे, और वहाँ पर मैंने इसको खुलवाया और मैंने इसके अंदर क्या कहते हैं, मैंने फिर वहाँ पर चेक करवाया कि क्या है क्या नहीं है। और वहाँ के मैकेनिक ने मेरे को एग्जैक्टली बताया कि आपको क्या क्या बदलना पड़ेगा। एंड बिलीव में उसके बाद डे एंड नाइट का डिफरेंस हो गया है, गाड़ी एक भी आवाज़ नहीं करती है। और क्या कहते हैं, इसमें बोर पिस्टन की कोई दिक्कत नहीं थी जैसे बाकी मैकेनिक मेरे को बता रहे थे, डरा रहे थे। सो वैसे उसके लिए मैं भी सर्टेन था कि बोर पिस्टन ख़राब नहीं है, और आप भी बिल्कुल सर्टेन रहिएगा। अगर आपकी गाड़ी तेल नहीं उठाती, आपकी गाड़ी अगर धुआं नहीं देती पर आवाज़ करती है और आप उस आवाज़ से परेशान हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी बोर पिस्टन जा चुकी है। ठीक है, आपके पिस्टन में या बोर या कनेक्टिंग रॉड में कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, आपके प्रॉब्लम सिर्फ ऊपर ही है, और मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम कहाँ पर है। सो मैं भी आपको पार्ट्स की लिस्ट दिखाने वाला हूँ जो मेरी मोटरसाइकिल में बदले थे। सो एंड ये चीज़ मैंने भी सोची थी कि ये चीज़ें बदलेंगे। देखिए, ये दोनों रॉकर आर्म्स हैं। अब इसमें क्या है, ये आपका बैरिंग होता है, देखिए। एंड बिलीव मी, ये बैरिंग जब मूव करता है इस रॉकर आर्म पे, इस पे चलता है तो ये घूमता है। तो अगर इसका बैरिंग ख़राब होगा तो ये भी आवाज़ करेगा चलने में। ठीक है, और जब मेरी गाड़ी में जो आवाज़ आ रही थी वो मेनली कैम बैरिंग की वजह से आ रही थी। तो ये देखिए, अगर आप देख सकते हो कि कैम बैरिंग पे बहुत ज़्यादा प्ले है ना। तो यही प्ले बहुत, देखिए अगर आप सुन पाएंगे तो शायद आवाज़ भी आपको सुनाई देगी। देखिए मैं घुमा रहा हूँ इसे, ये बैरिंग से एक भी आवाज़ नहीं होनी चाहिए। और ये जब प्ले आ जाता है तो आपकी जो टाइमिंग चेन होती है वो भी बहुत ज़्यादा अंदर बाहर होके चलती है, तो उसकी वजह से इंजन बहुत रफ चलता है। सो मैंने ये दोनों रॉकर आर्म्स चेंज कराए हैं, और ये
कैम शाफ्ट पूरी ही चेंज करा दी, क्योंकि बैरिंग इस पे ऐसे मिलता नहीं है, तो मैंने पूरा ही चेंज करा दिया। और फिर उसके बाद जो सर्विस टेक्नीशियन था, क्या कहते हैं, उसने बोला कि मेरा टाइमिंग चेन टेंशनर भी सही नहीं था उतना। सो उसने टाइमिंग चेन टेंशनर भी बदल दिया। वैसे मेरे को लगता है कि ये अभी भी ठीक है, बट आई डोंट नो व्हाट ही सॉ कि उसको ख़राब लगा, बट मैंने फिर भी बदला लिया इसे। एंड अभी इंजन में एक भी आवाज़ नहीं है, बिल्कुल सही है, एवरेज एकदम बढ़िया दे रहा है, एकदम स्मूथ चल रहा है। सो मैं यही चीज़ शेयर करना चाहता था आप लोगों के साथ इस वीडियो में। जिनके पास भी CBZ एक्सट्रीम, हांक, CB शाइन या ये सब है, तो वो प्लीज़, अगर आपका इंजन अगर नॉइज़ करता है तो परेशान ना हो, और उसको अच्छे किसी मैकेनिक को दिखाएं, और अपने रॉकर आर्म बैरिंग्स, कैमशाफ्ट बैरिंग, ये सब बिल्कुल चेक करा लें, क्योंकि मेनली जो आवाज़ करती है ये गाड़ी, सिर्फ उन्हीं की वजह से आवाज़ करती है। अगर आपने टाइमली सर्विस की है गाड़ी, तो मैं आपको एश्योर कर सकता हूँ आपको ये कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं देगी। मेरे को ये अब मैं डिस्कस कर लेता हूँ कि आपको ये सब पार्ट्स कितने के पड़ेंगे, और ये इतना काम कितने रुपए में हुआ है मेरा। देखिए मैं आपको बता दूँ, ये जो कैम शाफ्ट है, पूरी कैम शाफ्ट, ये मेरे को 900 रुपीज़ की मिली है। और ये 2 रॉकर आर्म 680 रुपीज़ के हैं। और ये जो टाइमिंग चेन टेंशनर है, ये 420 रुपीज़ समथिंग का है। सो ओवरऑल मेरा टोटल बिल विद लेबर के साथ में 2090 रुपीज़ आया था। एंड मैंने ये चीज़ चेंज कराई है। प्लस मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस गाड़ी में गलत ऑयल डालते हैं, देखिए ये जो इंजन है, इसमें आपको सिर्फ हमेशा 10W30 ऑयल ही डालना है। आप जो बाहर मैकेनिक्स बोलते हैं कि आप 20W40 डाल लो, गर्मी में अच्छा रहेगा, ये वो कुछ नहीं। आपका इंजन और हीट होता है, आपके पार्ट्स और ज़्यादा एक्सपैंड होके चलते हैं, और आपकी गाड़ी ख़राब होती है, आपको पिकअप भी नहीं मिलेगा उतना अच्छा। सो आई अर्ज कि आप जिन लोगों के पास में भी ये गाड़ी है, वो प्लीज़, क्या कहते हैं, इसमें 10W30 सेमी सिंथेटिक ऑयल डालें और गल्फ का ऑयल डालें। मैं आपको एश्योर करता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा बटरी स्मूथ चलता है इंजन, गियर शिफ्ट्स एकदम स्मूथ होती हैं। सो दैट इज़ इट फॉर टुडेज़ वीडियो। आई होप आपको मेरा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा, और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करिए, और चैनल को थोड़ा सपोर्ट कर दो यार। थैंक यू।